एक छोटा सा बच्चा तितली को पकड़ते पकड़ते समंदर की गहराइयों में गिर जाता है। माँ बाप चीखते रह जाते हैं। तभी वहाँ एक बिल्ली आती है और बिना कुछ सोचे वो समंदर में कूद जाती है। बिल्ली उस बच्चे को पकड़कर किनारे तक ले आती है। बिल्ली फिर जंगल की एक पेड़ से केला तोड़ती है और दोनों मिलकर वहीं बैठकर खाने लगते हैं। फिर बिल्ली केले के छिलकों से एक निशान बनाती है जो आसमान से गुजरते हेलीकॉप्टर की नजरों में आ जाता है। रेस्क्यू टीम नीचे आती है, बच्चे और उस बिल्ली को हेलीकॉप्टर में बिठाती है और कुछ ही पल में वो बच्चा अपने माँ बाप की बाहों में होता है। सबकी आंखों में खुशी होते हैं क्योंकि उस दिन एक बिल्ली ने इंसानियत का असली मतलब सिखाया था।